अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका अब्दुल गनी। और कहाँ से आए हैं आप? सर मैं कराची लिहारी से आया हूँ। अच्छा। और मेरे को ये टांग में दर्द था, टांग से नीचे पूरे कोले से लेके नीचे टांग में दर्द होता था, बहुत अच्छा। शदीद दर्द था। हाँ वो रिमांड डकैत वाली साइड से आए हैं। जी जी हाँ, वहाँ से। अच्छा अच्छा। वो बड़ा मशहूर हुआ पिछले दिनों। उसी के इलाके में रहते थे। अच्छा अच्छा अच्छा। तो अब आप मुझे बताएं मसला क्या था, आपको कहाँ कहाँ दर्द होता था? सर मेरे को कूल्हे से दर्द था और हम्म, ये टांग में बहुत शदीद दर्द था। कल मैं ठीक। आया था ना आपके पास, तो बहुत ज़्यादा पेन था, ठीक है। बर्दाश्त से बहुत ज़्यादा था। ठीक है। तो लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है, बेहतर है बहुत। अभी आप 100 में से कितना बेहतर महसूस कर रहे हैं? 100 में से 90% में बेहतर हूँ। ठीक है। 90%। ठीक है। अभी आपने ये नहीं समझना आप ठीक हैं, अभी सिर्फ हमने आपकी चीज़ें एडजस्ट की हैं अपनी जगह पर, ठीक है ना? इसको भी ठीक होने में टाइम लगेगा। सही सही। ठीक है ना? तो इसलिए आपने कोशिश करनी है कि एहतियात करनी है, ये नहीं समझना कि ठीक हूँ और काम काज पे लग जाएंगे तो फिर प्रेशर पड़ेगा, दोबारा मसला आएगा। तो एक दफ़ा इसको सही ठीक होने दें, सही उसके बाद फिर नॉर्मल अपनी लाइफ गुजारें। सही सही। ठीक है जी। ठीक है सर। बाकी अल्लाह आपको सेहत दे, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू। इंशाल्लाह। थैंक यू सर। अल्लाह। लोगों को मेरे को अवेयरनेस यही देना है कि बहुत बेहतर इलाज है यहाँ, तो ठीक अच्छा है। इलाज है। मैं इतना सफ़र करके आया हूँ तो मेरे को भी कुछ सोच के आया हूँ ना। बिल्कुल। तो मैं कराची जैसे शहर को छोड़ के मैं इधर आया हूँ, तो अल्लाह में उम्मीद थी, अल्लाह ने उम्मीद मेरी पूरी की है। और बहुत माशा। अच्छे डॉक्टर साहब हैं, स्टाफ भी अच्छा है, ताउन अच्छा करते हैं, डॉक्टर साहब भी अच्छे हैं। अल्लाह इन लोगों को खुश रखे। आमीन आमीन सर, आमीन सुम आमीन। अल्लाह आपको भी सेहत दे, अल्लाह आपका भी सफ़र बाखैरियत करे। आमीन ठीक है, तो दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू। थैंक यू। आमीन।